आ गई अपने उतरी। नहीं देख रही हूँ, हाथ को ऊपर खींच रही। गुड मॉर्निंग गाइस, स्वागत है आपका इस नए एपिसोड नए ब्लॉग में। और इस समय हम लोग घर से अभी निकले हैं। मेरा गाड़ी में हवा कम है, नया टायर लगाना है, आज चेंज करा लेंगे। और नहीं कराएंगे तो बहुत प्रॉब्लम होने वाला है मुझे, इसीलिए फिर आगे का मेरा शोकर का तेल भी पूरा ख़त्म हो रहा है निकल के गिर गिर के। तो सुबह अगर जल्दी दुकान खुला रहता ना तो सुबह ही जाके लगवा लेते, मगर सुबह दुकान खुला ही नहीं रहता है, वो शाम को ही फिर आने के समय ही। एक दो जगह पूछेंगे अच्छा से, एक दो जगह पता किए हैं ऐसे तो बोला कि मतलब ज़्यादा तो नहीं लगेगा, मतलब 1700-1800 तक में मिल जाएगा और हो जाएगा बोल के बोला। लेकिन भी थोड़ा रिएक्शन छुआ लोग का रिएक्शन मस्त मिलता है। और बोलता तालाब का सुंदरीकरण हो रहा है। देख रहे हो आजकल किसी को बोलना नहीं है भाई, सारे लोग रिकॉर्डिंग करके और उसी को चला देते हैं। इसलिए थोड़ा आगे ब्रेक ना डर लगता है आगे ब्रेक लगाने से, क्योंकि आगे ब्रेक है क्या नहीं रहेगा, मगर यही है कि चक्का नहीं है आगे का, सोल ख़त्म हो गया है। आगे का मेरा टायर ख़त्म है तो लगाएंगे आज, कंफर्म है कि आज आते समय लगाएंगे, अभी तो नहीं, आते समय लगा लेंगे। कहा है कि भाई कहाँ पर धोखा मिल जाए कोई गारंटी नहीं है। और थोड़ा कभी कभी स्पीड भी चलते हैं ना, तो स्पीड चलते हैं तो गाड़ी पूरा झूमता है, ऐसा बराबर झूम शराबी हो जाता है। धीरे धीरे काम करवाएंगे, कहा है कि भाई देखो घर गृहस्थी सब चलाना है ना। जो छोटा छोटा काम है अभी करवा लेंगे ये महीना, अगले महीना थोड़ा बड़ा वाला काम में हाथ लगाएंगे।
और आगे तो पूरा तेज रोशनी सूरज का आंखों में पड़ रहा है। भैया मेरे, वाओ मेरे, देखो भाई किसका क्या गिर गया, इतना जोर से आवाज़ किया। धाओ, रुक डू नॉट ओवरटेक फॉर लेफ्ट साइड, लेफ्ट नहीं लेफ्ट साइड, लेफ्ट साइड मतलब ई साइड हुआ, कु साइड हुआ, मुझे भी नहीं पता। आई थिंक ये राइट साइड, ये लेफ्ट साइड, या तो ये लेफ्ट साइड ये राइट साइड। हमको लगता है ये ही होता है लेफ्ट साइड कि राइट साइड, राइट साइड होता है ये, मुझे भी नहीं पता। ओ भैया ट्रैक्टर वाले, टेम्पू वाला लोग ऐसे ही करता है भैया, खाली उनका आगे का नूक घुसना चाहिए भीड़ में, फिर पीछे वाला को भी खींच खाच के घुसा देते हैं। अगला को तकलीफ हो रहा है, घिसा रहा है, लग रहा है, चोट लग रहा है, क्या हो रहा है नहीं पता। तो इसीलिए ऑटो वाला लोग गाली सुनता है हमेशा, मार भी खाता है। अरे भाई उतना ही जगह देख के ओवरटेक करोगे, ऐसे ही मार देगे ओवरटेक। देखा थे नहीं कैसा ओवरटेक करते नहीं, मैंने पागला लखर, आगे जगह नहीं है फिर भी ओवरटेक करे खन मन के का कहबे। हम ही चाहे तो केखू सबर नहीं, जा ही न रे भाई, नहीं जोन बजड़बो हमके तो बजड़ के गिराया जाते पीछे से। हमारे एक वीडियो अभी रखल है एडिट करे ले, पता नहीं कब करबे एडिट के। फिर अभी हॉस्पिटल गेल बादे ने ड्यूटी में इन करल बादे फिर जगह ही नहीं मिलते, एडिट करे कर फिर मौके नहीं मिलते। काहे कि इतना सारा काम हो जाए ना, फिर बहुत सारा काम हो जाता है, पेंडिंग भी पड़ जाता है, तो कई बार जो है टाइम नहीं मिल पाता है सही से, तो वीडियो एडिट करने में थोड़ा दिक्कत होता है। इसीलिए कभी कभार बेटाइम में मेरा वीडियो आ रहा है, ना सुबह आ रहा है ना ठीक से शाम में आ रहा है, बीचा बीची में आ जा रहा है। पहले सुबह डालते थे ना मॉर्निंग टाइम, तो अच्छा खासा चलता था मेरा वीडियो और मज़ा भी आता था। लेकिन अभी इधर कुछ दिनों से टाइम चेंज हो गया है, ऐसा ना रात को बिल्कुल भी एडिट करने का मन नहीं करता है, नींद से हालत ख़राब हो जाता है। दे दो रिएक्शन। कमिया मेला
कमिया बाज़ार, लोग मजदूर बाज़ार बोलते हैं ना, सादरी में बोल सकते हैं हम लोग कमिया बाज़ार। तो हम पहुँच गए 15 बाज़ार, 15 कृषि बाज़ार पहुँच जाए। कल शाम में घर जाते रहे समय यही आसपास ये, और भैया घर से फ़ोन में फ़ोन आवत है, मूड खराब हो गए। और भीड़ तो भीड़ रोड शाम पर बड़का बड़का ट्रक के वजह से। तो ये ब्लैक वाला शीशा अगर हमारे हेलमेट में नहीं रहता लो ने, बाप कसम बहुत भयानक धूप सेकता रहा। लेकिन ये ब्लैक वाला शीशा ना बहुत राहत दे, बहुत ज़्यादा राहत दे। और नहीं तो आगे से धूप सेकल ने तो बहुत बचाव दे, नहीं रहता लो तो बहुत भयानक टेंशन रहता। बोले हमारा आँख जे पहले जैसा लहरत रहो, जलन हो तो नुकसान हो जाती है। कोई जगह रोक के कैमरा उतरा के फिर आराम से चलबू, मैं तो चलबू। तो आज तो थोड़ा सा रास्ता खाली खाली लगा थे। यह तो बात तो जो भी 2-3 काम था सारा निपटा दिए। गाड़ी में टायर लगाना था वो भी हो गया, और मुझे बाल कटाना था तो वो भी काटवा लिए है ना, अब कोई टेंशन नहीं है। और आगे टायर लगाने के बाद तो भाई गाड़ी तो मस्त चल रहा है, एकदम कहना नहीं, हेवी लग रहा है हाँ कि गाड़ी चला रहे हैं। और नहीं तो पुराना वाला टायर था तो क्या होता था कि जैसे ही एक्सेलेरेटर थोड़ा सा लेते थे और पूरा हैंडल हिलने लगता था, झूमने लगता था। प्लस फिर ओ भाई मेरे किधर, थोड़ा सा अजीब लग रहा है, ऐसा लग रहा है कि गिर जाएंगे एक साइड, दोनों में से कोई भी साइड, जिधर थोड़ा सा गाड़ी झुकता है ना उधर ही गिरने जैसा लगता है।
अभी हम लोग आधा रात को जा रहे हैं आंबा बिछने, देखते हैं मिलता है कि नहीं। और अभी गर्मी की वजह से कुछ भी नहीं पहने हैं, गंजी भी नहीं पहने हैं। तो हम लोग खाना पीना सब खा लिए हैं, बस अब सोने का तैयारी है। तो फिलहाल अभी बाहर बैठे हैं क्योंकि लाइट जो है कट गई है, और जब तक लाइट नहीं आता है तब तक तो भाई थोड़ा सा मुश्किल होगा। अंदर में अल्बेस्टर वाला घर है, बहुत ही ज़्यादा सेकता है। प्लस आज मुझे है ना 2-3 काम करवाना था, वो हो गया है, आप लोग को पता चल गया। टायर चेंज करवाना था, वो भी हो गया। बाल कटिंग करना था, वो भी हो गया। प्लस अब जो है मेरा गाड़ी में 3 काम करवाना है। पहला शॉकर का काम, पिस्टन का काम, गाड़ी सर्विसिंग करवाना है। तो इनमें से कोई 2 काम हो जाएगा, एक काम पेंडिंग रखेंगे क्योंकि भैया थोड़ा सा घर को भी मैनेज करते हुए चलना है, तो पैसों का प्रॉब्लम होता है। तो 1 महीना के पूरा अपना कमाई से ही सब कुछ करना पड़ता है, तो उसके लिए थोड़ा सा प्रॉब्लम है। तो भाई इसीलिए थोड़ा सा दिक्कत है अभी, तो बाद में कर लेंगे, अगले महीना कर लेंगे। और जो है और एक बात है कि यहीं पर हम लोग वीडियो को एंड करते हैं। तो आई होप कि आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलते हैं अगले नेक्स्ट ब्लॉग में, नेक्स्ट एपिसोड में। बाय बाय, गुड नाइट, शुभ रात्रि।